नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये है Xiaomi की 2-in-1 शॉर्ट केबल है। ये पूरी लंबी केबल नहीं है, ये पावर बैंक ये आदि के लिए केबल है। ये केबल का अनबॉक्सिंग यानी कि रिव्यू मैं आपको दूंगा। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना फ्री है आपके लिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो केबल ऐसे निकलती है, ये ऐसी है केबल। केबल ऐसी है और Xiaomi की ओरिजिनल केबल है। ये कैसे साबित होता है? क्योंकि ये Xiaomi की अब बॉक्स है, इसे आप ध्यान से देखिए कि U कैपिटल में लिखा है, USB केबल ये सब कैपिटल में लिखा है। और ये फ़ॉन्ट है वो बोल्ड है और बड़े है। और इसे आप इसे देखिए, लाइट के साथ रिफ्लेक्ट करके देखिए, ये ऐसे रिफ्लेक्ट होता है। ये जो पूरा केबल का डिज़ाइन है वो रिफ्लेक्ट होता है। ये बात का प्रमाण है कि ये असली केबल है। इसके नकली भी वर्जन आते हैं, पर ये असली केबल है और आपको ऐसे देखना है कि ये असली है कि नकली है। तो ये बॉक्स हटाते हैं और हम केबल को देखते हैं। तो ये केबल ऐसे दिखते हैं और ये कि केबल में ये ऐसा आता है, ऐसा टैग लगा हुआ आता है। ये असली का मार्क का बोल सकते हो या असली का प्रमाण बोल सकते हो। ये असली केबल है, उसका प्रमाण है। और ये 2-in-1 कैसे है? ये USB-C है, ये USB-C है और इसे पुल करके हटाते हैं तो ये माइक्रो USB केबल बन जाती है। आपको कोई माइक्रो USB केबल वाला डिवाइस है और आपको चार्ज करना है तो ऐसे पावर बैंक में लगाकर या चार्जर में लगाकर माइक्रो USB के द्वारा चार्ज कर सकते हो। और आपको USB-C द्वारा चार्ज करना है तो इसे ऐसे बंद करके ऐसे आप USB-C के द्वारा चार्ज कर सकते हो। इसे आप दोनों डिवाइस में चार्ज कर सकते हो। कोई भी डिवाइस है, इस केबल्स के साथ कोई भी डिवाइस चार्ज हो सकता है। और ये बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है कि ये क्विक चार्ज को सपोर्ट करते हैं और 30 सेंटीमीटर लॉन्ग केबल है और फास्ट डेटा ट्रांसफ़र को भी सपोर्ट करते हैं। और ये इतनी आती है। इसका एक लंबा वर्जन भी आता है, बहुत लंबी केबल आती है। 2-in-1 ही आती है, वो चार्जर के साथ आप यूज़ कर सकते हो। ये मैंने खास करके पावर बैंक के साथ यूज़ करने के लिए मैंने मंगवाई है। अमेज़ॉन से ले सकते हो, आप मी स्टोर से ले सकते हो या मी स्टोर ऑफलाइन मी स्टोर से भी ले सकते हो। आप किसी भी जगह से ले सकते हो, पर आप देख लेना कि ये असली मी की प्रोडक्ट है या नहीं, ये आप चेक कर लेना, फिर बाद में ख़रीदना। तो धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें फॉर मोर इंटरेस्टिंग वीडियोस।